गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज है संडे एंड सानवी एंड शौर उठ गए हैं। ब्रेकफास्ट करने से पहले अभी वो लोग खा रहे हैं अपना फ्रूट एंड आज मैंने उन्हें दिया है पपाया। अब ये लोग ज़िद करते हैं खुद से ही हर चीज़ खाने की, तो हम इन्हें बिल्कुल भी रोकते नहीं हैं। हमने इन्हें एक प्लेट में थोड़े से पपाया पीसेस दिए हैं एंड यहाँ पे सानवी जो है हंसते खेलते हुए अपना पपाया फिनिश कर रही हैं। थोड़ा सा गिराएंगी, थोड़ा सा खाएंगी, लेकिन अच्छी बात यह है कि जब बच्चे अपने हाथ से खाते हैं तो उन्हें पता रहता है कि उन्हें कितना खाना है, कैसे खाना है, क्या है। नहीं तो कभी कभी जब हम उन्हें खिलाते हैं तो हम जान नहीं पाते हैं कि उनका पेट भर गया है कि नहीं, और हम उन्हें कभी कभी ओवर फीड कर देते हैं। तो ये अच्छा है कि यहाँ पे लोग ने खुद से खाना सीख लिया है। तो सबको देख रही हैं, इधर उधर देख रही हैं, लेकिन अपना खा रही हैं। शौर्य को तो पपीता बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो मैंने उन्हें थोड़े से एक्स्ट्रा पीसेस दिए हैं। हालांकि उन्होंने पूरा नहीं खाया, थोड़ा बहुत छोड़ दिया, लेकिन सेम चीज़ शौर्य की भी है। वो भी अब अपने आप से ही खाने की ज़िद करते हैं। थैंकफुली फ़िलहाल लोग स्पून नहीं मांग रहे हैं, वरना हर चीज़ खाने के लिए उन्हें स्पून चाहिए होता है। गोली गोली किसका फ़ोन का चार्जर है? क्या बेटू? ओह, सानवी स्विंग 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 स्विंग, सानवी स्विंग स्विंग स्विंग। केयरफुल, ओके। कोई नहीं, जाओ। ये चार्जर का दे, केबल दे दो, गिव यार। सानवी एंजॉयिंग? शौर्य hey hey बच्चों का पेट भरा रहता है ना, तो वो लोग बहुत खुशी के साथ खेलते हैं। तो यहाँ पे इन लोग का फ्रूट का सेशन हो गया, उसके बाद इडली बनी थी, वीकेंड है तो वो भी हमने इन्हें खिलाया, थोड़ा सा इन्होंने खुद खाया। इसके बाद अब दोनों खेल रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं, और देखना भी पड़ता है क्योंकि शौर्य जो है थोड़ा सा सानवी को कभी कभी काट लेते हैं, इसलिए देखना पड़ता है, नज़र रखनी पड़ती है एंड ऑफ कोर्स देखना पड़ता है कि गिरे नहीं। बट इतना नहीं है, दोनों आराम से अकेले खेल लेते हैं। रोजेस पॉकेट फुल ऑफ पोजेस, हर्षा हुशा वी ऑल फेल डाउन। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। वन मोर टाइम, खड़े हो खड़े हो खड़े हो। चलो 1 2 3 स्टार्ट। Ringa ringa roses, pocket full of posies, husha husha we all fell down. Clap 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 clap. Catch your hand, catch your hands. Okay, 1 2 3 start. Ringa ringa roses, pocket full of whatever poses, husha husha we all fell down. ये मैं जा रही हूँ इन लोगों की सरसों के तेल से मालिश करने। तो यहाँ पे मैंने लिया है सरसों का तेल, और उसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी क्रश्ड की हुई लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी अजवाइन एंड थोड़े से मेथी के दाने। इसको मैं अच्छी तरह से बॉईल होने दूँगी, और फिर एक छन्नी की मदद से छान के आप उस तेल को जो है बच्चों की मालिश के लिए यूज़ करिए। खासकर विंटर्स में ये बहुत ही अच्छा है। एंड अच्छे से जो है बच्चों के नेल्स के आसपास, पैर में, हाथ में, सब जगह लगाइए, पैर के नीचे लगाइए, चेस्ट पे,
और पीठ पे सब जगह अच्छे से लगाइए। तो ये विंटर्स के लिए बहुत। यहाँ पे ये लोग अभी नहा वहा के आए हैं, तीनों बच्चे खेल रहे हैं। सानवी का मन नहीं लग रहा है तो वो तो भाग गई, लेकिन शौर्य मोहित के साथ एंजॉय कर रहे हैं। आओ कौन? तो वही हम सब अपना लंच कर रहे थे, तो हम लोगों का देखा इन लोगों को भी कटोरी में चाहिए था एंड अपना अपना स्पून चाहिए था। तो खेल रहे हैं, गिरा रहे हैं, खा रहे हैं। बट ठीक है, जैसा मैंने कहा अपने हाथ से खाएंगे तो इन्हें पता रहेगा कितना खाना है। बिट्टू, मम्मा पापा, मम्मा पापा, ले लो, उठा लो, उठा लो। वैसे ही उतर जा रही हैं, गिर रही हैं। हाँ, खाओ बेटू, बेटा, ए बेटा, ए बेटा, पानी पी रही हो? खाई कितना हो? हाँ, धीरे से। देखे तुम्हारे सिल्की बाल। बुक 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 बुक। अरे बाप रे। आज हम तीनों ने हेड बाथ लिया है, सानवी, शौर्य और मैंने भी। सूख गए बाल क्योंकि अच्छा दिन हो रहा है, आज काफ़ी धूप है। और देखा ही आप लोगों ने, ये लोग हर चीज़ अपने आप से खाना चाहते हैं। हर चीज़ के लिए लोग अब झगड़ा कर रहे हैं कि इनको स्पून दे दो और कटोरी दे दो, कुछ भी हो, रोटी हो, डोसा हो, तब भी इनको स्पून चाहिए। तो गिरा रहे हैं, खा रहे हैं। शायद 2 दाना मुंह में जा रहा है लेकिन 4 दाना नीचे गिर रहा है। लेकिन ठीक है, आई मीन इट्स अ लर्निंग फेज़, बच्चे ऐसे ही सीखते हैं। और हम करने दे रहे हैं, ठीक है, जो करना है। क्योंकि भूख लगेगी तो वो आके खा ही लेंगे, या हमसे बोल ही देते हैं कि उनको भूख लग रही है। तो हमें पता है कि अभी क्योंकि हम सब लंच कर रहे थे तो उनको भी जो है ये था कि हमें खुद से खाना है, तो इसीलिए वो लोग जो है खाना लेके घूम रहे थे। तो यही सब चल रहा है अभी। और दादी हमारी यहीं पे बैठी हुई हैं, मेरी दादी तो इनकी परदादी। तो ये लोग भी उन्हीं के आसपास खेलते हैं। और मौसम भी अच्छा है, धूप निकली है इतने दिन बाद, तो मतलब ब्राइट सा दिन है, तो मज़ा आ रहा है। देखते हैं ये लोग कितने देर और खेलते हैं। जब पूरा खेल के गिरा विरा देंगे तो फिर एक बार साफ़ सफाई हो जाएगी। उसके बाद देखते हैं कि सोते हैं कि क्या है। तो पिछले हफ्ते सानवी और शौर्य को हल्का फुल्का ज़ुकाम था। अगर आपने मेरा पिछला व्लॉग देखा है तो आप जानते होंगे। हम उन्हें डॉक्टर के पास ले गए थे, बिकॉज़ वही है ना कि छोटे बच्चों में रिस्क लेने में बहुत डर लगता है। ऊपर से 2 हैं, तो अगर एक को ज़्यादा हो जाएगा फिर दूसरे को इफ़ेक्ट करेगा, तो वो सब झंझट में पड़ने से अच्छा हमने कहा ठीक है डॉक्टर को दिखा लेते हैं। ऑल्सो सीज़न है तो डॉक्टर को दिखा लेते हैं, फिर सेटिस्फैक्शन तो हो ही जाएगा। डॉक्टर ने चेक किया और उन्होंने 2 सिरप दिए, एक था खांसी के लिए और एक था रनिंग नोज़ को ड्राई करने के लिए। तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ उन्होंने कहा कि आप नेबुलाइजेशन करें, उसके लिए उन्होंने एक कॉम्बिनेशन दिया दवा का। तो उन्होंने कहा अगर मतलब सबसे पहले आप नेबुलाइजेशन करिए, उसके बाद आप देखिए नहीं असर हो रहा है तो आप खांसी की दवा दे सकते हैं। लेकिन रनिंग नोज़ ड्राई करने वाला सिरप जितना हो सके अवॉइड करें, क्योंकि अगर आप इस तौर से ड्राई करने की कोशिश करेंगे रनिंग नोज़, देन खांसी ज़्यादा बढ़ेगी। दवा के साथ साथ मैंने घर के जो हमारे घरेलू नुस्खे होते हैं जो पहले से सदियों से चले आए हैं वो सब भी फॉलो किया। जैसे सरसों के तेल की मालिश और जायफल को थोड़े से जायफल को घिस के दूध में पिलाया और हल्दी का दूध दिया, शहद दिया इन लोगों को। शहद खाने में कभी आनाकानी कर रहे थे तो जो इनका सिपर है उस पानी वाला, उसमें थोड़ी सी हमने शहद घोल दी कि ठीक है पानी के साथ साथ थोड़ा शहद भी जाएगा। तो ये सारी चीज़ें की तो मिला जुला कर जो है इनका ज़ुकाम ठीक हो गया। तो आई थिंक
कि अगर आपके घर में बेबी है तो कुछ चीज़ें, कुछ दवाएं आपको हैंडी हमेशा रखनी चाहिए। एक फ़ीवर के लिए एक बेसिक सा पैरासीटामोल या जो भी आपके फिजिशियन आपके बच्चे का के सजेस्ट करें आप वो रखें। कॉलिकेट, क्योंकि बेबीज़ में कॉलिक की समस्या बहुत होती है एंड रोते हैं उस वजह से, तो आप कॉलिकेट रखें हैंडी। खांसी की अगर कोई कुछ सिरप या कुछ है तो वो रखें। मेरे हिसाब से तो नेबुलाइजेशन किट भी होना चाहिए, बट अगेन आप अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं। और क्या, ऑफ कोर्स न्यूट्री डी मतलब विटामिन डी वो बहुत ज़रूरी है, तो वो है। और डॉक्टर्स आयरन सिरप भी देने के लिए रेकमेंड करते हैं बच्चों को। तो ये सारी चीज़ें जो है छोटे बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी हैं, एटलीस्ट अप टू द एज ऑफ 2 इयर्स। लेकिन हाँ, जितना हो सके आप घर में कोशिश करें कि जो अपने घरेलू जो भी नुस्खे हैं उससे ठीक हो उनकी तबीयत। लेकिन अगर नहीं हो तो देयर इज़ नो हार्म, आप डॉक्टर से पूछिए एंड ऐसी कुछ चीज़ें आप रखिए घर में। तो बस यही सब था एंड आई एम हैप्पी कि अब वो ठीक है, क्योंकि जब तबीयत ख़राब रहती है तो बच्चे खाते पीते नहीं है, वही सबसे बुरा लगता है। तो अब उनका वापस से चालू हो गया है रूटीन, विच इज़ अ गुड थिंग। आई फील रियली गुड अबाउट इट। तो थिंक हल्ला हल्ला गुल्ला हो रहा है, देखते हैं शायद अभी वो लोग सोएंगे क्योंकि नहा भी चुके हैं एंड टाइम भी हो गया है और सुबह के जगह हैं बाय द वे, तब से खेल रहे हैं। हुआ ये है ना कि जब ये लोग इन्फेंट सेक्शन में थे अपने डे केयर में तो वहाँ कभी भी सो जाए चलता था, लेकिन अभी रिसेंटली उनको जब वो मूव हुए हैं जूनियर टॉडलर में तो वहाँ पे उनका नैप टाइम है। आई थिंक 1:30 से 3:30 तक उनको सुलाया जाता है, तो उनकी आदत हो गई है ये दोपहर में सोने वाली। तो हमें अब कुछ ज़्यादा कोशिश नहीं करनी पड़ती है उसको उन्हें सुलाने की, अपने आप ही दोनों बिस्तर पे जाके एंड अपना अपना रज़ाई या कंबल ओढ़ के दूध लेके सो जाते हैं। तो यू नो आई थिंक बहुत सारी चीज़ें बच्चे जो है डे केयर में सीखते हैं जो शायद हम घर पे ना सिखा पाते, या पता नहीं, मतलब मुझे ऐसा लगता है। सो देखते हैं, जाते हैं, देखते हैं, अगर सोएंगे तो अब हम उन्हें सुलाएंगे। एंड खाना भी उनका हो गया है। ब्रेकफास्ट काफ़ी हैवी था उनका आज, क्योंकि इट्स अ वीकेंड, इडली बनी थी तो दोनों ने खाया है। एंड लंच भी क्या है ना, जब हम लोग खाते हैं तो सबके पास जाके एक एक और खा के खुद से थोड़ा बहुत खा के ऐसे उनका लंच भी हो गया है। तो चलिए फिर सुलाते हैं उनको। एंड हाँ, बाय द वे, नेक्स्ट ईयर यानी कि जैन 2020 में हम जाने वाले हैं अपनी फ़र्स्ट ट्रिप पे ट्विंस के साथ। सो स्टे ट्यून टू माई चैनल एंड क्योंकि काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आएंगे एंड हमारे साथ ट्रिप पे आने वाले हैं कोई बहुत ही स्पेशल फैमिली मेम्बर। सो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड एंड आई प्रॉमिस यू कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। सो हम कहाँ जा रहे हैं, क्या है, वो सब जानने के लिए तो यू विल हैव टू कीप वॉचिंग माई वीडियोज़। तो चलिए देखते हैं, बच्चे लोग सोते हैं तो हम उन्हें सुलाते हैं एंड आई थिंक आई एंड द व्लॉग हियर एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय फॉर नाउ।